अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हमारा नया मशीन आपके लिए नया खूबसूरत मशीन हम लेकर आए हैं। इसका मॉडल नंबर है सिंगर कंपनी का DN7। आज हम आपको दिखाएंगे कि इससे काम किस तरह होता है। इसका सबसे पहले इसका सिंपल सिलाई है। ये मशीन को जब बंद किया, ऑन किया, डायरेक्ट इसका सिंपल सिलाई आ जाएगा। आपने इससे कोई भी काम करना है, ये सारे ऑप्शन जो इसके अंदर मौजूद है, कोई भी ऑप्शन आपने लगाना है, बस ये बटन दबा दे उसके हिसाब से। मिसाल के तौर पे ये वाला काम करना है तो इसका बटन ये लाइट दब के ये आ गया, स्टार्ट कर दो, ये वाला काम बनेगा। आपने इसकी रफ्तार स्लो करनी है, चेज़ करनी, यहाँ से हो जाएगा। इसको भी ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ से इसकी रफ्तार स्लो हो जाएगी और यहाँ से तेज़ हो जाएगा। ये दिल वाला डिज़ाइन बनाना है तो इसका बटन ये किया गया, लाइट ये आ गया, वही वाला काम बनेगा। ये आप इसका काम चेक कर सकते हैं, इसके काम की खूबसूरती आप चेक कर सकते हैं। ये मशीन है, इसके मशीन के काम चेक करें, मशीन की खूबसूरती चेक करें। धागा, कोई भी धागा आपने लगाना है, ये लाजमी नहीं है कि आप खामखा इसका जापानी धागा लगा। आम पाकिस्तानी धागा भी लगा सकते हैं, रेशमी धागा लगाना है, जो भी धागा लगाना है इस्तेमाल कर सकते हैं। ओरिजिनल जापानी चीज़ है, बिल्कुल जिम्मेदारी वाला चीज़ है, तो कोई भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये आप इसका काम चेक करें, ये इसका काम है, इसकी काम की खूबसूरती चेक करें। ये देखिए इसका काम सारा इसी का काम है, मैंने सारा भी इसी से बनाया। और हाँ, आप इससे पिको भी कर सकते हैं, वर्ला, काज, सिंपल सिलाई, जो भी आपको करना है, ज़िगज़ैग, सब कुछ इसके अंदर मौजूद है। तो मैं उसका वीडियो अगर बनाऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा इसका वीडियो। फिर मैंने अपना यूट्यूब चैनल में दिया हुआ है, उसका नाम है रहमत अली ज़िगज़ैग सीविंग मशीन। तो आप यूट्यूब में जाकर उसकी फिर मुकम्मल वीडियो देख सकते हैं कि धागा किस तरह आपने लगाना है, नीचे धागा, ऊपर धागा, पिको किस तरह करना है, वर्रा का सब कुछ मैंने मुकम्मल वीडियो बना के यूट्यूब में मैंने रखा हुआ है। तो फिर आप खुद जाकर देख सकते हो। तो फिर ये मशीन है। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, टाटा, बाय बाय।